नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं बर्ड्स इन्फो। आज मैं आपको पिंचेस की मटकी साफ करके दिखाऊंगा। तो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी मेरी नई वीडियो की। तो आप देख सकते हैं पिंचेस की मटकी मैंने निकाल दी है। ये ब्रीड होने के बाद निकाली है। गंदगी देखिए आप, अंदर भी गंदगी बहुत की है बच्चों ने। इसके साइड में देख सकते हैं। तो मैंने ये पुराना नेस्ट निकाल दिया है। इसमें आप देख सकते हैं बच्चों की बीट देख सकते हैं। तो ये गंदगी बहुत हुई थी जिससे बैक्टीरिया फैल सकते थे और बच्चों को बीमारियां आ सकते थे बच्चों में। तो मैंने ये नेस्टिंग निकाल दी। बच्चे अब सेल्फ हुए हैं, इसीलिए मैंने मटकी निकाल के नेस्टिंग निकाल दी। अब मैं नई नेस्टिंग डालूँगा इसमें। आपको मैं ये साफ़ करके भी दिखाऊँगा मटकी। तो आप देख सकते हैं ये इतनी गंदी हुई थी। तो मैं हर बार ब्रीड होने के बाद निकाल देता हूँ, नेस्टिंग निकाल देता हूँ और नई नेस्टिंग डाल देता हूँ। तो अपने आप नेस्टिंग बना लेते हैं। आपको मैं ये सब साफ़ करके दिखाऊंगा। ये बहुत गंदगी की है। तो आपको मैं बताऊंगा, एक ब्रीड के बाद आप मटकी निकाल के साफ़ करते रहेगा तो आपको अच्छी ब्रीड मिलेगी, वरना आपको बीमार बच्चे मिलेंगे। तो नेस्टिंग में मैं एक ही चीज़ यूज़ करता हूँ, ये नारियल का फाइबर। तो बहुत कुछ देने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ इससे काम चल जाएगा। तो नारियल का फाइबर ही सबसे अच्छा सोर्स है। ये तो आपको कहीं भी मिल जाएगा। तो व्यूअर्स आप देख सकते हैं पिंचेस के बच्चे आए हैं, 5 बच्चे आए हैं बाहर। आज मैंने देखा वो बाहर आ गए तो मैंने नेस्टिंग साफ़ करने की सोच ली। तो क्योंकि मैं नेस्टिंग बहुत गंदी हुई थी, क्योंकि मैंने पिछली बार नहीं निकाला था तो उसमें ही उन्होंने अंडे दिए और वो बहुत गंदी हो गई। देखिए यहाँ पे एक बच्चा बैठा है। तो व्यूअर्स मैंने ये साफ़ कर दिया है। आप देख सकते हैं पहले कितना गंदा था, अंदर से भी साफ़ किया है। तो मैं ये सूखने के लिए रख देता हूँ और मैंने ढक्कन भी साफ़ कर दिया है। नेस्टिंग में आपको डाल के दिखा देता हूँ। नेस्टिंग देखिए, मैंने सिर्फ नारियल का फाइबर लिया है और कुछ लेने की ज़रूरत नहीं। वो नारियल का फाइबर भी बहुत पसंद करते हैं। सिर्फ आपको ऐसे अंदर दबा के रखना है, फिर वो अपना आप सेट कर लेंगे अपने ज़रूरत के हिसाब से। तो आपको सिर्फ अंदर ऐसे दबा के रख देता है और फ्लोर पे थोड़ा नेस्टिंग फेंक देना है, जिससे उनको ज़रूरत के हिसाब से लेने में आसानी होगी। आपको मैं दिखाता हूँ फ्लोर पे फेंका हुआ नेस्टिंग। ये देखिए मेरे पिंचेस की कॉलोनी। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा फीमेल है। नीचे आप देखिए मैंने नेस्टिंग फेंक दी है और मैंने अभी कॉलोनी शुरू किए हुए 10 दिन हुए हैं। तो ये नेस्टिंग करना शुरू भी कर दिया है इन्होंने। ये देखिए मटकियों में मैंने थोड़ा थोड़ा नेस्टिंग रख दिया था। ये कॉलोनी देखिए, इसमें मैं 6 से 7 पेयर रखने की सोच रहा हूँ। और यहाँ पे कॉकटेल रखे हैं। ये कॉकटेल मैंने पट्टे खरीदे थे। तो आप देख सकते हैं इनको मैं तैयार कर रहा हूँ ब्रीड के लिए। तो मटकी मैंने ऐसे ही लगा दी थी। मेरा ख्याल था ब्रीडर पेयर लाने का, लेकिन ब्रीडर पेयर नहीं मिला तो पट्टों को ला के रख दिया। आपको मैं अंदर से दिखाता हूँ। ये देखिए नेस्टिंग की है इन्होंने, पिंचेस ने बहुत अच्छी तरह से नेस्टिंग की है। इसमें देखिए आप, इसमें अभी नेस्टिंग नहीं हुई, मैंने रखा था वैसे ही है, इसमें भी नहीं हुई। तो एक मटकी में तो इन्होंने नेस्टिंग कर दी है। तो व्यूअर्स लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए।